दोस्तों, इंसान हमेशा दूसरों के बारे में ज़्यादा सोचता है और दूसरों को देख के ज़्यादा जेलसी फील करता है। लेकिन उसे ये पता नहीं होता है कि उसके पास जो कुछ भी है, भगवान ने उसे जो कुछ भी दिया है, उसी की मदद से वो आसमान छू सकता है, हर वो चीज़ अचीव कर सकता है जिसको वो अचीव करना चाहता है। दोस्तों, इस क्लिप को देखिए, आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी। काश मेरे पास भी ऐसी कार होती, काश मेरे पास भी ऐसी बाइक होती, काश मेरे पास भी एक साइकिल होती, काश मैं भी ऐसे पैदल चल पाता। दोस्तों, क्या पता जो कुछ भी मेरे पास है, जो कुछ भी हम लोगों के पास अभी है, किसी और के लिए वो शायद सबसे बड़ा ड्रीम भी हो सकता है।